अंदर होना। आई नो। पहले तो मैम अपनी समस्या बता दीजिए, क्या दिक्कत थी? मुझे एक तो मेरा ये राइट हैंड उठ नहीं रहा था बिल्कुल भी, और सर्वाइकल की दिक्कत थी, और चक्कर बहुत आते थे मुझे। अच्छा, आपको अब कितना आराम है? जो हाथ उठ नहीं रहा था या हाथ में जो ये तो पूरा एकदम सही हो गया, ठीक हो गया ये तो बिल्कुल भी। चक्कर में भी आराम है। अच्छा, और सर्वाइकल में भी आराम है। सर्वाइकल में भी आराम है। कितने दिन करवाया ट्रीटमेंट आपने मेरे पास? 10 दिन। 10 दिन ट्रीटमेंट करवाया जी। और मेरा स्टाफ का बिहेवियर कैसा है, आपको कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा है। बहुत अच्छा है। बहुत अच्छा है। तो आपको रिकमेंड करना चाहोगे, मान लो किसी को समस्या हो तो? हाँ जी, बिल्कुल करना चाहूँगी। किसी को कोई परेशानी हो तो अपना आकर यहाँ पे इलाज करवाएं। बहुत अच्छे से ट्रीटमेंट करते हैं सर, और जो इनके स्टाफ है वो भी अच्छे से ट्रीट करते हैं। थैंक यू मैम, आप अप्रिशिएट करने के लिए। मैम का ये पर्चा है और इसमें 10 दिन सर्वाइकल का ट्रीटमेंट करवाया। हालांकि सर्वाइकल में कम टाइम लगता है, मैम को थोड़ा आर्थराइटिस की समस्या है इसलिए 10 दिन लग गए ना, सर्वाइकल में इतना टाइम लगता नहीं है। तो दोस्तों, ऐसी कोई भी समस्या हो, जैसे कमर दर्द हो, सर्वाइकल और डिस्क बल्ज हो, ब्रेन शोल्डर हो या नी का पेन हो, तो आप एक बार क्लिनिक पे जरूर आएँ, आप आके दिखाएं, आपकी कंडीशन चेक करके आपको बता दिया जाएगा कैसे ट्रीटमेंट होगा। नमस्कार दोस्तों, आज आपको मीरा मैम से मिलाते हैं। मीरा मैम को क्या दिक्कत थी, कितने दिन में ठीक हुई, कितना आराम है? तो मैम क्या दिक्कत थी आपको? मेरे कमर में बैक में दिक्कत थी। और कितने साल से है दिक्कत? मेरे को 8 साल से है। 8 साल से। हाँ। अभी कितना आराम है मेरे? अभी मेरे को काफ़ी आराम है। काफ़ी आराम? हाँ, मतलब दर्द में तो बहुत आराम है। ऐसे मान लो कहो 10 स्केल दर्द का दिया जाए, 10 में से कितने % आराम? 10 में से कितना? मतलब है ही नहीं अभी तो। अच्छा। तो अभी तो काफ़ी आराम है कमर में। मतलब कितने दिन ट्रीटमेंट करवाया आपने? 20 दिन। मैम 20 दिन ट्रीटमेंट करवाई है मेरे पास, और 1 दिन छोड़ के आना होता है। तो किसी भी प्रकार की समस्या है तो थोड़ा धैर्य दिखाएं, और आप जब आएँ तो आपको यहाँ मैनुअली चेक किया जाता है, इसके बाद डिसाइड किया जाता है कि आपका ट्रीटमेंट क्या होगा। तो दोस्तों, ऐसी कोई भी समस्या हो, गर्दन हो, कमर दर्द हो या सियाटिका और डिस्क बल्ज हो, तो आप लोग मेरे क्लिनिक पे आ सकते हैं। धन्यवाद। आज मेरे पास सर हैं जो कि इनकी एड़ी में दर्द था और इनका ट्रीटमेंट कंप्लीट हुआ है। पूछते हैं कैसा इनको एक्सपीरियंस रहा। तो सर, आपको क्या दिक्कत थी? मुझे ना पाँव में दिक्कत थी, जब चलता था तो दर्द बहुत होता। तो मैं लंदन से आया था तो ट्रीटमेंट के लिए। फिर किसी ने मुझे आपका एड्रेस दिया तो आपके पास आया, 10 सेशन ले लिए। तो पिछले 5 दिन से मुझे दर्द मेरा ख़त्म हो गया। अच्छा। अभी चलने में कोई तकलीफ़ नहीं है। अच्छा, और आपने लंदन में भी ट्रीटमेंट कराया था इसके लिए? नहीं, उधर मैंने अपॉइंटमेंट लिए। उधर तो आपको अच्छा। पता है कि अपॉइंटमेंट ऐसी जल्दी नहीं मिलती है। 3 महीने हो गए, अभी कोई अपॉइंटमेंट नहीं आई है। तो इसलिए मैं क्या, चलो इंडिया में जाता हूँ तो ट्रीटमेंट वहीं कराता हूँ। तो अभी आपका एक्सपीरियंस ठीक है, मतलब कि? बिल्कुल जी, बहुत बढ़िया, एकदम बढ़िया। बिल्कुल जी, बहुत बढ़िया, और अच्छे आपके स्टाफ भी बहुत अच्छे हैं। बिल्कुल, थैंक यू। तो दोस्तों, यदि आपके भी एड़ी में दर्द है या किसी भी प्रकार का दर्द है, जैसे कमर में है या आपको टेल बोन पेन है, सर्वाइकल है, तो आप लोग क्लिनिक पे आ सकते हो। आप पहले आओ, अपना कंसल्ट करो, अपना दिखाओ, इसके बाद अपना
ट्रीटमेंट प्लान लो। धन्यवाद, थैंक यू। यू वेलकम। तो सर जी आप ये बताइए कि आपको क्या समस्या थी? तो अगर मैं जनरली बताऊं कि पिछले 2-3 साल से मेरी लोअर बैक में बहुत ज़्यादा पेन होता था, काइंड ऑफ जैसे मैं खेल रहा हूँ, बास्केटबॉल खेल रहा हूँ या बहुत देर तक बैठा हूँ तो लोअर बैक में बहुत ज़्यादा पेन होता था। इसके अंदर खड़े होते वक्त मतलब बहुत दिक्कत होती थी, मतलब मेनली L5-S1 में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती थी। और अब ट्रीटमेंट कितने दिन लिया? मैंने ट्रीटमेंट आपसे 10 दिन का लिया था और ट्रीटमेंट के बाद मैं बोल रहा हूँ मतलब ऑलमोस्ट 100% सारा पेन मेरा चला गया है विद रेगुलर एक्सरसाइज और जो भी है फिजियो और कायरो जो आपने दिया उसके कारण मतलब अब मैं आराम से बास्केटबॉल भी खेल पा रहा हूँ और जो रेगुलर एक्टिविटीज़ है आराम से कर पा रहा हूँ विदाउट एनी पेन। पहले नॉर्मल छोटी छोटी एक्टिविटीज़ में भी बहुत पेन होता था। ट्रीटमेंट से संतुष्टि है? नहीं लगता है कि बहुत ज़्यादा हुआ है। इवन मतलब मैं भी जब आया था उस टाइम पे थोड़ा था कि भाई थोड़ा डर था कि जा रहे हैं, बट पहली बार कोई ट्रीटमेंट लेता है और नई जगह पे अगर सोशल मीडिया से देख के जाओ तो थोड़ा सा ऐसा लगता है कि हाँ सही है कि गलत। तभी जी। और तन्मय सर को कमर में दर्द था, पहली बार जब आए थे तो इनको इंश्योर किया कि यहाँ पे एक बार जो है ट्रीटमेंट कराओ। दोस्तों ऐसी कोई भी समस्या हो जैसे कमर में दर्द है, डिस्क बल्ज है, सciatica है, सर्वाइकल पेन है, शोल्डर पेन है, मस्कुलर कोई दिक्कत है तो आप एक बार क्लिनिक पर जरूर आएँ। आप एक बार आएँ, चेक कराएं अपने आप को और मैं चेक करके बताता हूँ कि ट्रीटमेंट कितने दिन कैसे होगा और मेरा हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा। सारी जानकारी आपको आने के बाद ही पता चलती है। धन्यवाद, थैंक यू। नमस्कार दोस्तों, तो आज आपको सर से मिलाते हैं। पहले नाम पूछते हैं और क्या समस्या थी, क्या दिक्कत थी, कितना आराम मिला है, कितने दिन हुए? मेरा नाम संदीप है। संदीप जी। सर क्या दिक्कत थी जब आप आए थे? मेरे कमर में दर्द रहता है। कमर में? जी। और कितने दिन हो गए ट्रीटमेंट कराते हुए? ट्रीटमेंट 12 दिन हो गए सर। 12 दिन हुआ ट्रीटमेंट। कितना मतलब कि 100 में अगर पूछे कितना आराम हो गया? 95% सर। तो सर को कमर में दर्द था और ये एक क्या बोलते हैं, घुड़सवार बोलते हैं, क्या बोलते हैं? हॉर्स राइडिंग। हॉर्स राइडर हैं ये, जो है बच्चों को सिखाते हैं और ये घोड़ी वगैरह पे बैठने में तो कमर में दर्द तो हो ही जाता है बहुत लोगों को। तो सर को अभी तो 95% आराम है, थोड़ा मोड़ा जो बचा है वो धीरे धीरे वो भी चला जाएगा। यदि आपको भी ऐसी दिक्कत है तो आप लोग मेरे क्लिनिक पे आ सकते हैं, अपना ट्रीटमेंट ले सकते हैं। धन्यवाद।